हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम जाने वाले हैं आदियोगी, चिकबल्लापुर। फ़िलहाल हमारा मीटअप पॉइंट है जयनगर। जयनगर से आदियोगी लगभग 80 किलोमीटर है। तो चलिए देखते हैं। हमको मे बी 2 आवर्स लगेगा एक्चुअली जाने के लिए। अभी तो 2:38 अराउंड 2:40 हो गया। सो हम लोग 5 बजे 5:30 बजे तक पहुंच जाएंगे उधर। और चलिए बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं मीटअप पॉइंट पे। चलिए पहुंचने वाले हैं मीटअप पॉइंट में। इधर से हम तो अभी ज़्यादा नहीं, ओनली 4 मेंबर्स जा रहे हैं। इधर ही सब लोग आ जाएंगे। ये चिकबल्लापुर ना, हाँ। चलो निकलते हैं। चलो स्कूटी में। Problem, I give them a cure with a fresh new album. I'm a writer, provider, bring the heat, boy. I'ma bring the fire, and my name keeps dying worldwide. हम अभी इधर रुक गए थे फ़ोटो खींचने के लिए, बट धूप बहुत हो गया, इसलिए आगे जाके खींचेंगे। और हमारा बाकी है 38 किलोमीटर, दिखा रहा है 51 मिनट। तो 4 हो गया, 5 बजे तक पहुंच जाएंगे। देखते हैं क्या होता है। चलिए। और उधर लाइट शो शायद 6:45 को है, तो हम 5:30 के अंदर पहुंच जाएंगे तो लाइट शो भी सब कैप्चर कर लेंगे। ओके, मिलते हैं थोड़ी देर में। अभी हम रुक गए, थोड़ा क्या पियेंगे, स्ट्रिंग। पियोस, यही लो। अरे पी लो। बादाम से पीने में बहुत बिजी है। इसका देखिए, स्टिंग पी के ऐसा दिखा रहा है जैसे कि वो बियर पी रहा है। चलो दोस्तों, हम तो रुके थे अभी थोड़ा कोल्ड ड्रिंक्स पीने, थोड़ा ब्रेक लेने, वो भी हो गया। अभी हमारा बाकी है 33 किलोमीटर, दिखा रहा है 45 मिनट्स। लेट्स गो।
गाइस आप देख रहे हो मैं फर्स्ट और सेकंड गियर में ही जा रहा हूँ क्योंकि कंट्रोल करना मुश्किल लग रहा है। तो नज़ारा तो मस्त है। जस्ट 1.9 किलोमीटर है आदियोगी के लिए और ऐसे रास्ता मिलने वाला है आई थिंक। उधर थोड़ा मस्ती भी करेंगे, चलिए। हाँ देखिए हम लोग एंट्री कर चुके हैं। देखिए यही एंट्री का रास्ता। सो हम लोग ऑलरेडी अंदर आ गए। ये बहुत बड़ा इलाका है, पूरा फ्री स्पेस है। इधर देखिए शिव जी। आरंभ हूँ मैं प्रचंड हूँ मैं, दुख हरता हूँ दुख दंड हूँ मैं, जीवन काट्या मन पर्वत पे आदियोगी आनंद हूँ मैं।